नमस्कार दोस्तों। आज जानेंगे एलेक्स सिरप के बारे में। एलेक्स सिरप एक एंटी एलर्जिक कफ सिरप है जो खासकर सूखी खांसी, एलर्जी वाली खांसी, गले में खुजली, छींक आना और नाक बहने में राहत देता है। यह शरीर में हिस्टामिन को कम करके खांसी और एलर्जी के लक्षणों को जल्दी शांत करता है। इसकी खुराक बड़ों के लिए 5 से 10 मिलीलीटर दिन में 2 बार लें, में 2 से 3 बार होती है। बच्चों को यह सिरप डॉक्टर की सलाह से ही दें, लेकिन ध्यान रखें, इससे नींद और चक्कर आ सकते हैं, इसलिए गाड़ी न चलाएं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएं इसे डॉक्टर से पूछकर ही लें।